एक रेफ्रिजरेटर खरीदते समय आप किन बातों का ध्यान रखते हैं? प्राइस, डिजाइन और फीचर्स। आप प्राइस से कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते क्योंकि वो आपका बजट है, लेकिन डिजाइन और फीचर्स से आप हमेशा कॉम्प्रोमाइज कर जाते हैं। लेकिन आज नहीं, मैं आपको 30,000 के बजट के अंदर एक ऐसा रेफ्रिजरेटर दिखाने वाला हूं जिसका डिजाइन बहुत शानदार है, जो आपके फर्नीचर के साथ मोस्ट लाइकली बहुत ज्यादा मैच हो सकता है और इसके अंदर फीचर्स की कोई कमी नहीं है। मैं बात कर रहा हूं गोदरेज के वोग सीरीज की वुड फिनिश के रेफ्रिजरेटर की, जो कि 30,000 रुपीज के आसपास भी कॉस्ट करता है। इसकी कैपेसिटी भी अच्छी है और इसके अंदर फीचर्स भी लाजवाब हैं। मेरा नाम है विनीत मल्होत्रा और आज मैं आपको इस वोग सीरीज के गोदरेज के रेफ्रिजरेटर का ट्रू व्यू दिखाने वाला हूं, जो आपको कोई और नहीं दिखा सकता। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको तीन चीजें देखनी होती हैं। प्राइस, जिससे आप कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते क्योंकि वो आपका बजट होता है। लेकिन डिजाइन से आप हमेशा कॉम्प्रोमाइज करते हैं, आप फीचर्स में कॉम्प्रोमाइज करते हैं क्योंकि आपका बजट उतना ही है। बट वाई कॉम्प्रोमाइज when you are getting a best design, when you are getting the best features और उसी प्राइस में 30,000 रुपीज के आसपास अगर आपको ये गोदरेज का रेफ्रिजरेटर मिले जो मुझे दिखा और मैंने इसे खरीदा, तो आपको भी वही करना चाहिए। गोदरेज का ये 272 लीटर 2 स्टार मॉडल है और आप में से कई लोगों के दिमाग में एकदम घंटी बजेगी कि यार 2 स्टार मॉडल क्यों लेना 2024 के अंदर। मैं आपको अपने वीडियोस के अंदर कंपैरिजन वीडियोस में, जानते हैं कौन से, ये वाला कंपैरिजन वीडियो में क्लियरली समझा चुका हूं कि 2 स्टार और सेम कंपनी के सेम साइज के 3 स्टार मॉडल के अंदर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन में कितना डिफरेंस आएगा। ज्यादा से ज्यादा 500 रुपए एक साल की इलेक्ट्रिसिटी का डिफरेंस आएगा। 500 रुपीज अ ईयर, इससे ज्यादा की वैल्यू का डिफरेंस नहीं आएगा। और आप जब 2 की बदले 3 स्टार मॉडल लेते हैं तो उसमें प्राइस में कितना डिफरेंस आएगा? लगभग 4 से 5 हजार रुपए का। आप 4 से 5 हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करेंगे क्योंकि आपको बचाने हैं 500 रुपए एक साल के। What is this? मैंने ये सब चीजें नहीं सोची, इसलिए मैंने 2 स्टार मॉडल लिया। इस 2 स्टार मॉडल के अंदर जब मैं भरता हूं फ्रिज को तो इतनी स्पेस है क्योंकि इसकी कैपेसिटी बहुत ज्यादा अच्छी है। 272 लीटर्स की इसकी कैपेसिटी है, जिसमें आपको 50 लीटर्स का फ्रीजर मिलता है और 222 लीटर का फ्रेश स्टोरेज मिलती है। यानी आपको फ्रिज स्पेस 222 लीटर्स की मिलती है, विच इज वेरी गुड। ये एक 2024 मॉडल है और एज पर द स्टार लेबल ये 271 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यूज करेगा इन अ ईयर, विच इज वेरी वेरी गुड। और जानते हैं एक 3 स्टार मॉडल कितनी इलेक्ट्रिसिटी यूज करता है? अप्रोक्सीमेटली 231 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। फर्क कितना आया? 40 यूनिट का। अब यही चीज मैं आपको बार बार समझाने की कोशिश करता हूं कि 2 या 3 स्टार के पीछे मत भागिए। आपको क्या देखना है? आपको देखना है एक अच्छा रेफ्रिजरेटर जिसमें फीचर्स ज्यादा हो, जिसमें स्पेस ज्यादा हो, जो दिखने में भी अच्छा हो। यार बोर हो गया मैं स्टील डिजाइन के या फिर मेटल डिजाइन के रेफ्रिजरेटर से, और जिसमें आपको यूज में आने वाले फीचर्स मिले जैसे आपको इस रेफ्रिजरेटर में मिलते हैं। आपको डोर शेल्फ सारी की सारी बहुत शानदार मिलती हैं। जो आपको रेफ्रिजरेटर के अंदर यानी फ्रिज की शेल्फ्स मिलती हैं वो सारी टेम्पर्ड ग्लास शेल्फ्स हैं और इसके अंदर गोदरेज की पेटेंटेड टेक्नोलॉजी काम कर रही है जिसका नाम है कूल शावर टेक्नोलॉजी। जनरली हम रेफ्रिजरेटर के अंदर क्या करते हैं, जब फ्रिज के अंदर सामान रखते हैं तो एक पतीला पीछे रखते हैं और उसके आगे भी सामान रख देते हैं, और इसी तरह रेफ्रिजरेटर में फ्रिज की सारी शेल्फ्स पे ऐसे ही कर देते हैं। उससे क्या होता है, पीछे से जो ठंडी हवा आ रही होती है वो सबसे पहले उसके आगे पड़े बर्तनों को बहुत ज्यादा ठंडा कर देती है, लेकिन उससे आगे जो पड़े हुए यानी बाहर की तरफ जो सामान पड़ा है वो थोड़ा कम ठंडा होता है। लेकिन गोदरेज रेफ्रिजरेटर में ऐसा नहीं होगा क्योंकि इसमें कूल शावर टेक्नोलॉजी यूज करी गई है जो कि शेल्फ के ऊपर से आपको ठंडी हवा नीचे की शेल्फ्स पे देगी, और उसमें आपका पीछे का भी और आगे का भी और सारी शेल्फ्स का खाना प्रॉपर ठंडा हो पाएगा। एंड दैट इज अ पेटेंटेड टेक्नोलॉजी बाय गोदरेज। यानी गोदरेज के इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको जो टेक्नोलॉजी कूल शावर टेक्नोलॉजी मिल रही है वो आपको किसी और ब्रांड के रेफ्रिजरेटर में नहीं मिल सकती है।
एंड दैट इज ब्यूटिफुल। इसके अलावा एक और शानदार टेक्नोलॉजी का यूज करा गया है गोदरेज के इस रेफ्रिजरेटर में, जिसका पेटेंट गोदरेज ने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है और उसका नाम है नैनो शील्ड टेक्नोलॉजी। हम जो बाजार से सब्जियां खरीद के लाते हैं या फल लाते हैं, वो फल या फिर सब्जियां कितने हाथों से गुजर के आते होंगे हमारे घर में? लगभग 100 हाथों से। और उन 100 हाथों के अंदर हो सकता है किसी के अंदर जर्म्स भी हो सकता है कुछ गंदे कीटाणु हो जो हमें दिख ना रहे हों, और इस चीज का सॉल्यूशन है नैनो शील्ड टेक्नोलॉजी। गोदरेज के इस रेफ्रिजरेटर के अंदर जो एयर सर्कुलेशन वेंट्स हैं, उनमें एक नैनो कोटिंग करी गई है। जब ठंडी हवा उन एयर वेंट से पास होकर रेफ्रिजरेटर में आती है तो वो एक नैनो पार्टिकल साथ में लेके आती है, और वो जब सभी खाने के ऊपर टच करते हैं तो वो लगभग 24 आवर्स के अंदर सारे के सारे खाने को स्टेरलाइज कर देते हैं, यानी उनमें जो भी जर्म्स हैं वो सब खत्म कर देते हैं। ये अपने आप में एक बहुत ज्यादा शानदार टेक्नोलॉजी है एंड आई एम रियली हैप्पी कि एक ब्रांड ने हमारी वेलबीइंग के बारे में सोचा। उनको समझ में आया कि जर्म्स या फिर इंफेक्शन फैलने से हमने कितनी बड़ी प्रॉब्लम्स देखी हैं जो आगे हम में से कोई भी फेस ना करे, एंड दैट इज व्हाई इट इज अ ब्यूटीफुल टेक्नोलॉजी। ये दोनों टेक्नोलॉजीज अपना बहुत शानदार काम करती हैं, और इसे चेक करने के लिए हमने इस रेफ्रिजरेटर को पूरा सामान भर के बहुत दिनों तक अपने ऑफिस के अंदर ही यूज किया। जनरली हम ऑफिस के अंदर वेजिटेबल्स नहीं रखते हैं, लेकिन अगर हमने इस रेफ्रिजरेटर को यूज करना था अपने ऑफिस में तो इसका मतलब ये था कि गोदरेज के इस रेफ्रिजरेटर में आने वाले बहुत लार्ज 27 लीटर्स के वेज क्रिस्पर को हमने बहुत अच्छे से यूज भी करना था, और उसकी सब्जियों को भी ऑब्वियसली यूज करके खाना था, और वही हमने किया। ये रेफ्रिजरेटर स्पेस के मामले में बहुत ज्यादा शानदार है। मेरी 20 लोगों की टीम काम करती है, और उनका जितना भी सामान था वो सब हमने इस रेफ्रिजरेटर में रखा, एंड वी वर वेरी वेरी हैप्पी। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि ये 20 लोगों की फैमिली के लिए बिल्कुल सूटेबल रेफ्रिजरेटर है, लेकिन मैं ये बहुत आराम से कह सकता हूं कि इसमें स्पेस बहुत ज्यादा है। गोदरेज ने इतना बड़ा वेज क्रिस्पर तो दे दिया, लेकिन दे हैड टू मेक श्योर कि इसके अंदर आपकी सब्जियां बहुत लंबे टाइम तक फ्रेश रहें, इसलिए इसमें इन्होंने दी कूल बैलेंस और मॉइस्चर कंट्रोल टेक्नोलॉजी। बेसिकली वेज क्रिस्पर के अंदर जितना मॉइस्चर जाना चाहिए और जितना नहीं जाना चाहिए, ये कूल बैलेंस और मॉइस्चर कंट्रोल टेक्नोलॉजी खुद डिसाइड करती हैं, ताकि सब्जियां बहुत लंबे टाइम तक फ्रेश रहें, फल बहुत लंबे टाइम तक आपको उतना ही स्वाद दे सकें जो आपको ताजे खरीदने पे दे सकते हैं। अब हमने इन्हें 20-20, 25-25 दिनों बाद तो यूज नहीं किया, लेकिन मैं 10 दिनों तक इन्हें यूज करता रहा, एंड इट वाज अमेजिंग टू हैव दिस रेफ्रिजरेटर। ये एक इन्वर्टर कंपैटिबल रेफ्रिजरेटर भी है, और पीछे की तरफ से इसके अंदर आपको बिल्कुल सेफ क्लीन बैक मिलेगी, यानी कोई कंप्रेसर के ऊपर तारें आपको नहीं दिखेंगी। ऑल इन ऑल इस रेफ्रिजरेटर को यूज करते हुए मेरा एक्सपीरियंस बहुत शानदार रहा। सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी कि ये बोरिंग डिजाइन नहीं है। मुझे बहुत अच्छी टेक्नोलॉजीज तो मिल रही हैं, लेकिन सबसे पहले मैंने रेफ्रिजरेटर को क्या करना है, देखना है। और रोज उसी स्टील और मेटल डिजाइन के रेफ्रिजरेटर्स को देख देख के मैं बोर हो चुका था। मेरे पास पता नहीं कितने रेफ्रिजरेटर्स हैं जो मैं टेस्टिंग के लिए यूज करता हूं। इस डिजाइन में कुछ फ्रेशनेस है, और मेरे फर्नीचर के साथ भी ये मैच करा। ये 2 कलर्स के अंदर मिलता है, लेकिन मैंने जानबूझ के ये वाला कलर लिया क्योंकि आप देख रहे हैं कि मेरे फर्नीचर के साथ ये मैच करता है। टेक्नोलॉजी वाइज भी इस रेफ्रिजरेटर में कोई कमी नहीं है, हमें स्पेस में भी कोई कमी नहीं लगी, और गोदरेज की वारंटी के अंदर भी कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं लगी, क्योंकि 1 ईयर की कॉम्प्रहेंसिव और 10 ईयर्स की वारंटी आपको मिलती है इन्वर्टर कॉम्प्रेसर पे, जो आपको इस रेफ्रिजरेटर में लगा हुआ मिलता है बाय गोदरेज। आपको ये रेफ्रिजरेटर अप्रॉक्सीमेटली 30,500 से लेके 31,000 रुपीस के बीच में कॉस्ट करेगा। इसके लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, और VM1 रेफ्रिजरेटर लिस्ट में भी दे दिए हैं, एंड इट इज अ वेरी वेरी गुड रेफ्रिजरेटर। मैंने अपने कंपैरिजन वीडियो में, यानी इस वीडियो के अंदर, इसे नंबर 1 की पोजीशन इसीलिए दी थी क्योंकि इसमें टेक्नोलॉजीज बहुत शानदार हैं, और इसके अंदर आपको डिजाइन जो मिलता है दैट इज जस्ट वाओ। मुझे सिर्फ एक ही छोटी सी कमी लगी थी इस रेफ्रिजरेटर में। आप वेज क्रिस्पर के सामने अगर देखेंगे तो जो डोर शेल्फ है वो मिसिंग है, जहां पे आप छोटी बॉटल्स रखते हैं।
आपको बड़ी यानी पानी की बॉटल्स रखने के लिए या फिर बड़ी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल रखने के लिए स्पेस तो मिलती है, लेकिन जो छोटी छोटी बॉटल्स होती हैं वो रखने की जगह मिसिंग है, क्योंकि गोदरेज ने बहुत बड़ा वेज क्रिस्पर दिया है। अब आपको देखना है कि आपकी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से सूटेबल है कि नहीं। मैं ये रेफ्रिजरेटर भर के आपको इसीलिए दिखाता हूं ताकि आप अपने घर के फ्रिज के अंदर पड़े सामान को इस रेफ्रिजरेटर में इमेजिन करें और उसके बाद सोचें कि आपके घर का सामान इसमें आने के बाद भी कितनी स्पेस बचेगी, और आपके बजट में अगर ये रेफ्रिजरेटर आता है देन दिस इज द बेस्ट वन टू गो फॉर। इसके लिंक्स दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और VM1 रेफ्रिजरेटर लिस्ट में भी। एंड व्हाट आर यू वेटिंग फॉर हियर? मैंने वीडियो के शुरू में ही बताया था कि आपको 3 चीजें देखनी होती हैं, प्राइस, डिजाइन एंड फीचर्स। आप प्राइस से कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, लेकिन डिजाइन और फीचर से करते हैं। मत करिए, आपको अच्छा रेफ्रिजरेटर बता दिया है, इससे जाइए चेक करिए। कैसा लगा ये वाला वीडियो बताइएगा जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में, और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं लिखिए। मैंने इस रेफ्रिजरेटर के दोनों कलर्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, उन दोनों को चेक करने के बाद अपना सवाल लिखिए। मैं आपका जवाब जल्दी से जल्दी देने की पूरी कोशिश करूंगा, और मैं आपको मिलता हूं अपने अगले वीडियो में। लेकिन जाने से पहले आपको 2 वीडियोस का सजेशन देकर जा रहा हूं ताकि आप उन्हें देखें और उसके बाद एक अच्छा रेफ्रिजरेटर चुनें। तब तक के लिए थैंक यू वेरी वेरी मच।